क्या आपने कभी सोचा है कि हम सोते समय खर्राटे क्यों लेते हैं? अगर नहीं तो हम आपको बता दें कि जब सोते हुए व्यक्ति के नाक से अपेक्षाकृत तेज आवाज निकलती है तो इसे खर्राटे लेने कहते हैं। इसे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहा जाता है, अर्थात नींद में आपकी सांस में अवरोध उत्पन्न होता है। इसके कारणों में नाक से सांस ली गई नली तक कोई भी कारण हो सकता है। छोटी गर्दन, मोटापा इसके अन्य कारणों में सम्मिलित है। कुछ लोगों की तो सांस नींद में ही पूरी तरह से अवरुद्ध हो जाती है। यह एक गंभीर अवस्था है और लंबे समय में यह आपके हृदय और मस्तिष्क पर बुरा प्रभाव डालती है। इस अवस्था में नींद पूरी नहीं होती और व्यक्ति को दिन में भी थकान लगी रहती है।